नीति है वो अभी तो रिहाई का मसला चल रहा है और उसमें पूरा सरकार को क्योंकि उनको रिहा करना पड़ेगा कोई अल्टरनेटिव नहीं है सरकार की मजबूरी होगी दोनों सरकारों की भाजपा सरकार की भी और ये आम पार्टी की सरकार है जो भगवंत मान की दोनों की मजबूरी होगी उनकी रिहाई के बाद जो है ये पंजाब की आवाज है कि श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी जो कि गुरुद्वारों का प्रबंध करती है और जो श्रोमणी अकाली दल है ये सिखों के हाथ में होना चाहिए और सिखों के बहाद एक नेता भाई अमृतपाल सिंह हैं तो जो श्रोमणी कमेटी है और श्रोमणी अकाली दल है इसकी अगवाई भाई अमृतपाल सिंह को करनी चाहिए ये मत है पंजाब में तमाम सिखों का आप, आपका जो मतलब अमृतपाल जो इलेक्शन खेला आप लोग का हाँ जी चुनाव इस आधार पर लड़ा गया था कि भाई अमृतपाल सिंह पंजाब में अमृत संचार कर रहे थे और वो नशा रहत कर रहे थे पंजाब को तो बेईमान तरीके से जो भगवंत मान की सरकार सी उन्होंने उनकी गिरफ्तारी कर ली और उसको लॉ एंड ऑर्डर का मसला बताया और हिंदू सिख का मसला बताया जो बिल्कुल झूठ था तो उनके खिलाफ़ फतवा लेना था कि जो ये गिरफ़्तारी की ये गलत की और गैर कानूनी थी गैर नैतिक थी मॉरल के खिलाफ थी इसलिए ਇਨਕੋ ਜੋ ਹੈ ਜੋ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਏ ਔਰ ਇਹ ਫਤਵਾ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਕਦਮ ਜੇ ਆਪਣਾ ਆਪ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਔਰ ਭਾਜਵਾ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਦੋਨੋਂ ਦਾ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਥਾ ਤਾਂ ਗੈਰ ਨੈਤਿਕ ਥਾ ਇਸ ਸਟਰੈਟਜੀ 'ਤੇ ਜੋ ਜਨਾਬ ਤੋਂ ਲੜਿਆ ਗਿਆ ਥਾ ਜਹੀ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਥਾ ਔਰ ਇਸ 'ਤੇ ਜਨਤਾ ਨੇ ਮੋਹਰ ਲਗਾਦੀ ਕਿ ਜੋ ਇਹ ਜ਼ਿੰਸਦਾਰੀ ਸੀ ਜੇ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਸੀ ਗੈਰ ਨੈਤਿਕ ਸੀ